हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं नज़ला जुकाम के लिए एक ऐसी रेमेडीज लेकर आई हूँ जो 2-3 दिन में ही इसको ठीक किया जा सकता है। नज़ला जुकाम एक ऐसा रोग है जो किसी भी समय में, किसी भी ऋतु में हो जाता है। दोस्तों, ये संक्रमण रोग है। नज़ला जुकाम ऋतुओं के बदलते भी हो जाता है। यह रोग वातावरण दूषित हो, धूल के फैलने वाली जगह पर भी हो जाता है। बिना किसी शिकायत के यह रोग हो जाता है। नज़ला जुकाम पानी में भीगने से, ओस में सोने से, सोते हुए उठते ही मुंह धोने से भी हो जाता है। दोस्तों, शुरू में नाक में खुश्की होना, बाद में छींके आना, नाक से पानी निकलना शुरू हो जाता है। बाद में आवाज बैठ जाना, सिर दर्द, बदन दर्द, शरीर में भारीपन, मुंह खुश्क हो जाना नज़ला जुकाम के लक्षण है। दोस्तों, आयुर्वेद में नज़ला जुकाम की बहुत सारी ऐसी दवा मौजूद है जो हमारे नज़ला जुकाम को 2 या 3 दिन में ही ठीक कर सकता है। तो चलिए, ऐसी ही एक रेमेडीज लेकर आई हूँ। दोस्तों, ये मैंने सुहागा ले लिया है, जो ग्रोसरी की दुकान पर कहीं से भी आप खरीद सकते हैं और बहुत ही सस्ता मिलता है। अब इसके हम टुकड़े कर लेंगे। दोस्तों, देखिए, इस तरह से मैंने इसके टुकड़े कर लिए हैं और अब ये मैंने गरम करने तवा रख दिया है गैस पर। अब इसको हम इस पर डाल देंगे। आग की फ्लेम तेज रख दें, तेज आग पर करें और इसको भूनकर इसके फूले तैयार करेंगे। दोस्तों, इस तरह से हम भून लेंगे। अब इसका थोड़ा सा पानी निकलेगा और ये फिर भूनना स्टार्ट हो जाएगा। चाकू की हेल्प से या चम्मच की हेल्प से इसे चलाते रहे। दोस्तों, देखो, हमारा सुहागा भुन रहा है। ये जब भुनता है तो इसमें थोड़ी सी आवाजें आती हैं। दोस्तों, ये थोड़ा सा ही सुहागा बहुत सारी क्वांटिटी में हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा ही लिया था। अब देखो कितना सारा हो गया। दोस्तों, हमारा सुहागा भुन गया है। देखिए कितना सारा हो गया है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे, गैस ऑफ कर देंगे। दोस्तों, देखिए, हमारा सुहागा भुन गया है। इस तरह से काफी बहुत ज्यादा हो गया है, हमने थोड़ा सा ही डाला था। अब इसको हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह। दोस्तों, देखिए, मैंने सुहागे को इस तरह से पीस लिया है और छान लिया अच्छी तरह से। और ये गर्म पानी है, गर्म पानी ले लिया। और अब मैं आपको बताती हूँ कि इतनी हाफ चम्मच दिन में 3 बार जुकाम के रोगी को खिला दें तो जुकाम 3 दिन में ही चला जाएगा। और अगर गले में ज़्यादा खराश है और खांसी भी है तो आप इस तरह मुलेठी ले लें, जो ग्रोसरी की दुकान पर मिल जाती है आसानी से, और इसको पीस लें। इसी के साथ पीस के मिला लें तो आपका खांसी और गला खराब भी सही हो जाएगा। अगर आपकी नाक बंद हो रही है और सांस नहीं आ रही है तो आप अजवाइन लें, 1 चम्मच अजवाइन लेकर उसकी एक पोटली बना लें और गरम तवे पर उसे सेक के अपनी नाक के द्वारा ऊपर को सूंघें तो उससे गंदा पानी बाहर निकल जाएगा और सिर दर्द और भारीपन जो है वो सब खत्म हो जाएगा। दोस्तों, ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है और इसको मैं 12 साल से यूज कर रही हूँ और ये 3 दिन खाने में ही मेरे जुकाम को ठीक कर देता है। दोस्तों, आप इसे एयरटाइट डब्बे में भरकर 6 महीने के लिए भी स्टोर कर सकती हैं।
दोस्तों इसे 6 महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। डिब्बे में भरकर रख लें और 6 महीने तक इसको यूज करें। दोस्तों बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना। और मेरी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद।